सो हेलो गाइस, अभी हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे एंड अभी रात के जैसे आप देख सकते हैं टाइम 11:49 हो रही है एंड मैं बेसमेंट में हूँ और कोई है नहीं आसपास। सो जस्ट चेक करते हैं गाड़ी का साउंड, वो बहुत ज़्यादा लाउड है। आई थिंक सो कोई गाड़ी आ रही है उधर सामने की साइड पे, बट इट्स ओके। मुझे फ़ोन के लिए स्टैंड टाइप कुछ चाहिए होगा। ओके, एक गाड़ी आ रही है, सो हम वो गाड़ी चली जाए, जो भी है उसमें बेचारे वो परेशान होंगे, वो चले जाएं एक बार, उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। लेट्स वेट। सो ओके, जो अभी आए थे वो चले गए, ठीक है। तो अब हम हमारी गाड़ी स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं। साउंड चेक वैसे लाउड ही है, बट फिर भी ओके। बट फ़ोन एक्चुअली मुझे ना फ़ोन होल्डर रखना है, सो वो हम लेके आएंगे। बट अभी कैसे स्टार्ट करें, कुछ करना पड़ेगा। सो ये है मेरा सस्ता सा हेलमेट, इसी को हम स्टैंड बना लेते हैं जस्ट फॉर अ वाइल। सो ये ऐसे एंड दिस मच प्रीटी गुड। सो लेट्स स्टार्ट। देखते हैं, साउंड चेक करते हैं। एकदम सन्नाटा है, कुछ आवाज़ें नहीं है। सो गाड़ी की आवाज़ हम देखते हैं। सो गाइस, जैसे कि मतलब लिटरली इट वाज वेरी मच लाउड। सो अभी स्लो हो रही है धीरे धीरे, बट इतनी नहीं। थोड़ा सा थ्रॉटल देख के देखते हैं। सो ये साउंड मेनली यहाँ से आता है, हम देख लेते हैं। इट वॉज वेरी लाउड। सो लेट्स बंद करके स्टार्ट करते हैं। वाह, शिट, इट्स एक्सट्रीमली, मतलब क्या ही बताऊँ। दैट वॉज अ एक्सट्रीमली गुड साउंड। मतलब जो साउंड के मैटर में नो रिग्रेट्स, किसी भी मैटर में नो रिग्रेट्स। लेट्स डू इट अगेन। सो ये हमारा हो गया होल्डर एंड नाउ वी स्टार्ट इट। ओके, मैं अल्ट्रा वाइड से हटा देता हूँ, उसमें भी साउंड का कुछ आता है आई थिंक सो। अल्ट्रा वाइड हमने किया क्लोज, ये रखा, देन हम करते हैं स्टार्ट। 3, 2, 1। जस्ट साउंड चेक करते हैं एक बार। मैं कैमरा को थोड़ा पास में लेके जा रहा हूँ। ये ऑटोमेटिक क्लोज़ हुआ है क्योंकि थ्रॉटल ज़्यादा हो गया था, बॉडी ज़्यादा हीट हो गई है, इसीलिए ऑटोमेटिक गाड़ी ने मतलब सेल्फ डिफेंस मोड में आके गाड़ी ऑटोमेटिक बंद हो जाती है। ये चीज़ है, ये सिस्टम अच्छा है एज़ कम्पेयर टू कि जो लोग मतलब थ्रॉटल दे दे के मतलब फ्लेम्स निकालते हैं उस चीज़ के लिए। ये मतलब ये ऑप्शन बहुत अच्छा है। सो हमारा साउंड चेक बहुत अच्छा रहा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी यू गाइस।